दोस्तों नमस्कार। एम आर स्टडी किंग के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है हृदय में लुब डुब की आवाज़ कब आती है। अर्थात जो हमारे हृदय में धक धक की आवाज़ आती है उसे लुब डुब ही कहते हैं। तो हृदय में लुब डुब की आवाज़ कब आती है तो देखते हैं आगे। तो अब हमारे दिल की धड़कन लुब डुब आवाज़ का राज परिचय इंट्रोडक्शन है हमारा। प्यारे बच्चों, क्या आपने कभी अपने सीने पर हाथ रखा है? आपको कुछ धक-धक महसूस होता है ना? डॉक्टर अंकल इसे स्टेथोस्कोप कान वाली मशीन से सुनते हैं। असल में यह आवाज़ धक-धक नहीं बल्कि लुप-डप होती है। लेकिन यह आवाज़ आती कैसे है? क्या दिल के अंदर कोई ढोल बजा रहा है? नहीं, आइए जानते हैं इसका राज। तो चलिए देखते हैं। दिल एक घर जैसा है। द एनालॉजी। हमारे दिल को एक 4 कमरों वाला घर समझो। इन कमरों के बीच में खून, ब्लड के आने जाने के लिए दरवाजे लगे होते हैं। विज्ञान की भाषा में इन दरवाजों को कपाट कहते हैं, वाल्व्स कहते हैं। याद रखने वाली बात, जब ये दरवाजे खुलते हैं तो आवाज नहीं आती। मतलब जब ये दरवाजे खुलते हैं, वाल्व्स खुलते हैं, तब कोई आवाज नहीं आती है। लेकिन जब ये जोर से बंद होते हैं तब धड़ाम की आवाज आती है। बस यही लुब्ब है। आवाज नंबर 1। आवाज नंबर 1 देखते हैं। लुब्ब आवाज कब आती है? जब हमारे दिल में निचले कमरे, जिन्हें निलय कहते हैं, खून को बाहर फेंकने के लिए जोर से सिकुड़ते हैं। उस समय ऊपर और नीचे के कमरों के बीच वाले बड़े दरवाजे, जिन्हें ए बी कपाट कहते हैं, जोर से बंद हो जाते हैं ताकि खून वापस ऊपर न चला जाए। यहाँ पे जो वाल्व, जो कपाट बना हुआ है, ये बंद हो जाता है तब हमें आवाज आती है ताकि खून वापस ऊपर न चला जाए। यहाँ से अर्धचंद्राकार कपाट से ब्लड को बाहर बाहर भेजा जाता है ताकि खून वापस ऊपर न चला जाए। इन बड़े दरवाजों के बंद होने से एक भारी और लंबी आवाज आती है। जैसे ये दरवाजे बंद होते हैं, गोलाकार ए बी कपाट बंद होते हैं, तब हमें एक लंबी आवाज और भारी आवाज आती है, जिन्हें हम लुप कहते हैं। लुप की आवाज होती है। आवाज नंबर 2। डब की आवाज कब आती है? लुप के तुरंत बाद जब दिल के निचले कमरे वापस फैलते हैं, रिलैक्स होते हैं ताकि नया खून बढ़ सके, उस समय दिल से बाहर जाने वाली नसों के मुंह पर लगे दरवाजे, जिन्हें अर्धचंद्राकार कपाट कहते हैं, झटके से बंद हो जाते हैं। जैसे जो अर्धचंद्राकार कपाट ये हैं, ए बी कपाट ये हैं। जब लूप की आवाज आती है तो ये वाले कपाट, ए बी कपाट बंद हो जाते हैं ताकि ब्लड ऊपर न चला जाए। लूप की आवाज आएगी। जब डब की आवाज आएगी तब झटके से जैसे ही ब्लड ऊपर पहुंचा है तो ए बी कपाट बंद हो जाएंगे। तो दिल से बाहर जाने वाली नसों के मुंह पर लगे दरवाजे, जिन्हें अर्धचंद्राकार कपाट कहते हैं, झटके से बंद हो जाते हैं। यह इसलिए होता है ताकि जो खून बाहर गया है वह वापस दिल में न गिर। अर्धचंद्राकार कपाट ये होते हैं जो बंद हो जाते हैं ताकि जो जो ब्लड हमने बाहर भेजा है वो अंदर वापस इसी निलय में न गिर जाए, वह वापस दिल में न गिर जाए। इन दरवाजों के बंद होने से एक छोटी और तेज आवाज आती है जिसे डब कहते हैं। आसान परिभाषा में देखते हैं बच्चों। आसान शब्दों में हमारे दिल की लुब डुब आवाज दिल के अंदर मौजूद दरवाजों, वाल्व्स के जोर से बंद होने की आवाज है। क्या आप जानते हैं एक स्वस्थ इंसान का दिल 1 मिनट में लगभग 72 बार धड़कता है, यानी 72 बार लुब-डुब करता है। हमारा दिल एक पंप की तरह काम करता है जो पूरे शरीर में खून पहुंचाता है। ये दोस्तों फैक्ट्स हैं, फन फैक्ट्स हैं। हमारा दिल 1 मिनट में 72 बार धड़कता है, जो एक पंप की तरह कार्य करता है। पूरे शरीर में खून पहुंचाना उसका कार्य होता है हमारे हृदय का। तो मैं आशा करता हूँ कि आपके लिए यह समझ में आया होगा। बहुत बहुत धन्यवाद।